आज हम TVS जुपिटर 125 रियल टॉप स्पीड चेक कर रहे हैं। कोई टॉकिंग नहीं, कोई म्यूजिक नहीं, क्योंकि आप लोग बोलते हो कि बोलना नहीं है, सिर्फ इंजन साउंड और रोड का रियल फील। वीडियो एंड तक देखना। स्मूथ, बिल्कुल स्मूथ जा रही है। जगह खत्म हो गई ना। ब्रेकिंग कम है यार इसमें, पिकअप अच्छा है, ब्रेकिंग कम है। हाँ बन गया।